Hello students, in our previous lectures we are studying about two conjunctions and we have already studied that there are three types of conjunctions: ordinate conjunctions, correlative conjunctions and subordinate conjunctions. And we have already discussed what is ordinate conjunctions and what is correlative conjunctions. Today we shall study coordinate conjunctions, or coordinating conjunctions have four parts. ये जो coordinating conjunctions है इनको फिर चार भाग में भाग किया गया है, ठीक है ना? How many parts? Four parts. One is cumulative conjunctions, second one is alternative conjunctions, third one is adversative conjunctions. Okay, and the fourth one is elative conjunctions. Like this, there are four types of conjunctions, four parts of conjunctions of coordinating conjunctions. Coordinating conjunctions के इस तरह चार part हैं. So cumulative conjunctions कौन होते हैं? जैसे and, both, as well as, and, both, dot dot, and, as well as, no less than, not only but also, or either or, neither nor, otherwise, else, ये सारे alternative conjunctions है. But, still, yet, while, whereas, nevertheless, ये adversative conjunctions है. For, so, therefore, consequently, ये elative conjunctions है. We have already studied about these conjunctions. We have studied that by and, or, but, yet, are coordinate conjunctions, and both, dot, and, either, or, neither, nor, not only, but also, are correlative conjunctions. Okay, we have already studied, but now we are studying about their parts, that by which conjunctions are correlative conjunctions, cumulative conjunctions, and which are alternative conjunctions, which are adversative conjunctions, and which are elative conjunctions. Means, according to their functions, they have been grouped, they have been divided into four parts. In simply, I want to tell you that, simply मैं आपको कहना चाहता हूँ कि ये जो coordinate conjunctions से या correlative conjunctions से, वो क्या करते हैं? ना same idea को जोड़ने के लिए use होते हैं, opposite idea को जोड़ने के लिए use होते हैं, और choice या विकल्प को show करने के लिए यूज होते हैं, और consequent या result को दिखाने के लिए यूज होते हैं. उसी को इस तरह हम parts बना के लिख रहे हैं. Okay, first one, cumulative conjunctions. कह रहा, those conjunctions which are used to join one statement with other having same idea are called cumulative conjunctions. जो conjunctions एक statement को दूसरे statement के साथ जोड़ता है और जो same idea को express करते हैं, उनको cumulative conjunctions कहते हैं. यानी कि same idea वाले दो statement को जो conjunction जॉइन करने का काम करते हैं, उन्हें क्यूमुलेटिव कंजक्शंस कहा जाता है. सेम आइडिया होना चाहिए, एक ही प्रकार के विचार होना चाहिए. एग्जांपल, ही इज इंटेलिजेंट एंड हार्ड वर्किंग, वह बुद्धिमान तथा कड़ी मेहनत करने वाला है. मतलब इंटेलिजेंट है और कड़ी मेहनत है, ये सेम आइडिया को दिखाए. इसलिए इधर हम एंड का प्रयोग किया. जो एंड जो कंजक्शन है वो सेम आइडिया को एक्सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है.
हम इसको ऐसे कह सकते हैं, दो स्टेटमेंट कैसे है, एक स्टेटमेंट ऐसे था ही इज इंटेलिजेंट और दूसरा स्टेटमेंट था ही इज हार्ड वर्किंग। ओके, ये दोनों स्टेटमेंट को हम जोड़ दिए, ज्वाइन किए, तो क्या बन गया, ही इज इंटेलिजेंट एंड हार्ड वर्किंग। लाइकवाइज सेकंड सेंटेंस रमन एज वेल एज अजीत वाज प्रेजेंट देयर, मीन्स रमन वाज प्रेजेंट देयर, अजीत वाज ऑल्सो प्रेजेंट देयर। ये दोनों सेंटेंस को हमने जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, रमन एज वेल एज अजीत वाज प्रेजेंट देयर। ओके, नेक्स्ट थर्ड सेंटेंस, सी वाज बोथ काइंड एंड जेनरस, मतलब सी वाज काइंड, सी वाज जेनरस, इस तरह दो स्टेटमेंट था और ये काइंड और जेनरस वो एक ही आइडिया को एक्सप्रेस कर रहे हैं, एक ही तरह विचार है, काइंड एंड जेनरस, काइंड मीन्स दयालु, जेनरस मीन्स उदार, तो दोनों एक ही जैसे आइडिया को व्यक्त कर रहे हैं, इसलिए हम बोथ और एंड लगा के जोड़ा, उसको क्या बन गया, सी वाज बोथ काइंड एंड जेनरस। ओके, अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव, अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव कंजक्शंस। ओके, बट दोज कंजक्शंस व्हिच आर यूज्ड बिटवीन टू अल्टरनेटिव्स टू गिव चॉइस या सिलेक्शन, कह रहा है वो कंजक्शंस जो दो अल्टरनेटिव्स वाले स्टेटमेंट के बीच में यूज किए जाते हैं चॉइस या सिलेक्शन देने के लिए, उनको क्या बोलते हैं, अल्टरनेटिव कंजक्शंस। मैं पहले आपको बता रखा हूँ, ये जो कोऑर्डिनेट कंजक्शंस और कोरिलेटिव कंजक्शंस होते हैं, ये चॉइस के लिए, विकल्प के लिए, मतलब चुनना, कोई दो चीज दिया होगा उनमें से एक को हम चुनना पड़ेगा, दोनों में से एक को हमें पसंद करना पड़ेगा, दोनों विकल्प में से एक को लेना होगा, तो उधर क्या बोलते हैं उसको, अल्टरनेटिव कंजक्शंस। वो सारे कंजक्शंस कौन है आपको बता रखे हैं पहले भी, ठीक है ना, और आइदर और नाइदर नोर अदरवाइज एल्स, वो सारे आपको पहले बता रखे हैं। सो ये क्या चॉइस और सिलेक्शन को देते हैं, एग्जाम्पल सी मस्ट वीप, ओके सी मस्ट वीप और सी विल डाई, और सी विल डाई, ओके वह रोएगा नहीं तो मर जाएगा, सिलेक्शन है, दोनों में से विकल्प है, दोनों में से चॉइस है, या तो उसको रोना पड़ेगा या नहीं तो वो मर जाएगा। वर्क हार्ड अदरवाइज या एल्स यू विल फेल, कड़ी मेहनत करो नहीं तो तुम फेल हो जाओगे, या तो आप अदरवाइज यूज कर सकते हैं या एल्स का प्रयोग कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आइदर ही इज मैड और फैंस मैडनेस, या तो वो पागल है या पागलपन का बहाना बनाता है, फैंस मीन्स प्रिटेंड्स, बहाना बनाना, या तो वो पागल है या पागलपन का बहाना बनाता है। तो इसमें सारे क्या भाई चॉइस दिया गया, हमें इसमें से सिलेक्ट करना हो पड़ता है कि भाई क्या है उसको हमें समझना है। ओके, इस तरह इसको अल्टरनेटिव कंजक्शंस बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट नाउ थर्ड वन, एडवर्सेटिव कंजक्शंस, द कंजक्शंस व्हिच एक्सप्रेस ऑपोजिशन और कंट्रास्ट, जो कंजक्शंस ऑपोजिशन या कंट्रास्ट को व्यक्त करता है बिटवीन टू स्टेटमेंट्स, दोनों स्टेटमेंट के बीच में, उसे एडवर्सेटिव कंजक्शंस कहते हैं। क्या हुआ, जो कंजक्शंस दो स्टेटमेंट के बीच में ऑपोजिशन या कंट्रास्ट को व्यक्त करते हैं उन्हें एडवर्सेटिव कंजक्शंस कहते हैं। सिंपली हम कहेंगे ऑपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करने वाले कंजक्शन को एडवर्सेटिव कंजक्शंस कहते हैं। जैसे एंड, बोथ एंड, एज वेल एज, वो सेम आइडिया को एक्सप्रेस कर रहा था
और ये जो सारे एडवर्सेटिव कंजक्शन है ये ऑपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करेंगे। ऑपोजिट आइडिया यानी कि कंट्रास्ट वाले आइडिया को एक्सप्रेस जो कंजक्शंस करते हैं उनको एडवर्सेटिव कंजक्शंस कहते हैं। ओके, ऑपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करेंगे। एग्जांपल, ही इज स्लो बट ही इज स्टेडी। वह स्लो है परंतु वह स्टेडी है, मतलब कंटिन्यूअसली काम करता है। तो ये ऑपोजिट आइडिया हो गया, स्लो है फिर भी स्टेडीली काम करता है। ऑपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस किया इसलिए इधर बट का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट, ही वाज अनोयड स्टिल या येट ही केप्ट क्वाइट। वह नाराज था फिर भी उसने शांत रहा। नाराज था उसको क्या करना चाहिए था, उसको बेगुस्सा होना चाहिए था लेकिन फिर भी वो शांत था, मतलब अपोजिट आइडिया हो गया, कंट्रास्ट दिखाया। इसलिए इधर एडवर्सेटिव कंजक्शंस स्टील या एट येट दोनों में से एक का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट, ही हैड नो चांस ऑफ सक्सेस। उसका सफल होने की कोई चांस नहीं था। नेवर्थलेस ही परसीवर्ड, फिर भी तथापि उसने जारी रखा। तो ये अपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस किया इसलिए इधर नेवर्थलेस का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट कह रहा है, सी इज ब्यूटीफुल व्हेयरएज या व्हाइल, व्हेयरएज या व्हाइल हर फ्रेंड्स आर अगली। वह सुंदर है जबकि उसके मित्र अगली हैं, भद्दे हैं। तो आप यही आप सिंपली देख सकते हैं, ये ब्यूटीफुल का अपोजिट क्या है, अगली है। तो इसलिए ये अपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करने के लिए एडवर्सेटिव कंजक्शंस जैसे व्हेयरएज या व्हाइल का प्रयोग किया जाता है। ओके, नेक्स्ट इलेटिव कंजक्शंस। दोज कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस व्हिच एक्सप्रेस इन्फेरेंस या कंक्लूजन। ऐसे कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस जो इन्फेरेंस या कंक्लूजन को व्यक्त करते हैं उन्हें इलेटिव कंजक्शंस कहा जाता है। इन्फेरेंस मतलब निष्कर्ष, कंक्लूजन मीन्स ऑल्सो निष्कर्ष। निष्कर्ष को व्यक्त करने वाले जो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस हैं उनको इलेटिव कंजक्शंस कहते हैं। एग्जाम्पल, सी विल पास फॉर सी वर्क्स वेरी हार्ड। वह पास हो जाएगा क्योंकि वह बहुत कड़ी मेहनत करती है। मेरे पास क्यों हो जाएगा, क्या कारण है उसके, क्योंकि वो बहुत कड़ी मेहनत करती है, या क्योंकि वह बहुत कड़ी मेहनत करती है उसका क्या निष्कर्ष है, क्या कंक्लूजन है, सी विल पास। नेक्स्ट, विनय डिड नॉट वर्क, विनय काम नहीं किया, तो क्या निष्कर्ष है उसका, शो या और कंसिक्वेंटली ही फेल्ड। आप या तो शो यूज कर सकते हैं या कंसिक्वेंटली यूज कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक है ना, शो ही फेल्ड या कंसिक्वेंटली ही फेल्ड, परिणाम स्वरूप वह फेल हो गया, ठीक है ना। विनय कड़ी मेहनत नहीं किया, उसका क्या निष्कर्ष निकला, क्या कंक्लूजन आया कि परिणाम स्वरूप वह फेल हो गया। नेक्स्ट, सी वाज फाउंड स्टीलिंग एंड देयरफॉर सी वाज अरेस्टेड। उसको चोरी करता हुआ पाया गया था तो उसका क्या निष्कर्ष निकला, क्या कंक्लूजन हुआ, एंड देयरफॉर और इसीलिए उसको अरेस्ट किया गया था। ओके, इस तरह ये जो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से इनके फोर पार्ट से और ये सारे अलग अलग आइडिया को एक्सप्रेस करते हैं, जो सेम आइडिया को एक्सप्रेस करते हैं उनको क्यूमुलेटिव कंजक्शंस बोलते हैं, और जो ऑपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करते हैं उनको एडवर्सेटिव कंजक्शंस कहते हैं, और जो चॉइस या सिलेक्शन को दिखाते हैं उनको अल्टरनेटिव कंजक्शंस कहते हैं, और जो इन्फेरेंस या कंक्लूजन को एक्सप्रेस करते हैं
उन्हें इलेटिव कंजक्शंस कहते हैं। तो सेंटेंस में इस तरह जब आप देखेंगे कि भाई ये सेम आइडिया को व्यक्त कर रहा है या, तो फिर आप उधर कौन सी कंजक्शन यूज करेंगे, एंड या एज वेल एज या नो लेस देन या नॉट ओनली बट ऑल्सो या बोथ हैंड का प्रयोग करेंगे। अगर अपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस कर रहा है तो आप बट का, स्टिल का, येट का, नेवर्थलेस, वेयर एज, व्हाइल आदि कंजक्शंस का प्रयोग करेंगे। चॉइस को दिखाने के लिए, दोनों चीज में से कोई एक चीज चॉइस को दिखाने के लिए आप क्या यूज करेंगे, और आइदर और, नाइदर नॉर, अदरवाइज, एल्स, इस तरह कंजक्शंस का प्रयोग करेंगे। और कंक्लूजन को दिखाने वाले, इन्फेरेंस को दिखाने वाले कंजक्शन के कौन होते हैं, जैसे फॉर, शो, देयरफॉर।